सत श्री अकाल सरदार जी। सत श्री अकाल भाई। सो आप कहाँ से हो सर? आप लोग बेसिकली हम पंजाब से हैं जी, लुधियाना से। पंजाब कहाँ से सर? लुधियाना से। लुधियाना से। हाँ जी। अच्छा, तो अभी जाना कहाँ पे सर? पे आप? लालकोला के पास में। अच्छा, तो गाड़ी में लोड क्या है सर आपका? थोड़ा हम लोग के पत्थर है, गिट्टी पत्थर। गिट्टी पर। अच्छा, तो अभी मतलब भूटान से आप लोड करके रिटर्न आ रहे हो? हाँ जी। अच्छा, तो जैसे शाम तो होने ही वाला है, खाना पीना हो गया? हो गया। हाँ, नहीं खाना पीना खाएंगे अभी तो खाना है। हमारा हो गया, इसका होना है। अच्छा अच्छा, तो निकलना कि आज ही रात को निकल जाएंगे? रात में कागज मिलेगा फिर। खाना खा के अच्छा निकल अच्छा जाएंगे। अच्छा, ओके। तो ठीक है सर, बहुत अच्छा लगा आपके साथ बात करके, थैंक यू।